Hello everyone, welcome to primary masters, मैं हूँ Garima और आज हम करेंगे class first English, first poem, A Happy Child आपकी English के book Marigold में page number one पर आपको ये poem मिलेगी, मैं इसको read करोंगी और आप मेरे साथ साथ बोलेंगे My house is red, a little house, a happy child am I, I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry My house is red, a little house, a happy child am I, I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry I have a tree, a green green tree to shade me from the sun and under it I often sit when all my play is done I have a tree, a green green tree to shade me from the sun and under it I often sit when all my play is done तो आप भी इस poem को इस तरीके से recite कर सकते हैं, अब चलिए देखते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है तो starting में बोला जा रहा है, my house is red अब ये जो लड़की आपको इस photo में दिख रही है, ये कह रही है कि इसका जो house यानि के घर है, वो red कलर का है पीछे आपको इसका घर दिख रहा होगा, जो red है, a little house, little का मतलब छोटा सा, छोटा सा इसका घर है, प्यारा सा, जो red कलर का है a happy child am I, तो ये लड़की कहती है कि मैं बहुत खुश रहती हूँ, happy का मतलब खुश होता है I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry, वो कहती है कि मैं laugh करती हूँ, laugh का मतलब होता है हसना, वो हसती है, play यानि के खेलना, वो खेलती है, पूरे दिन वो हसती है, खेलती है और कह रही है कि I hardly ever cry, कि वो बहुत कम रोती है वो बहुत कम रोएगी, छोटी छोटी बातों पर उदास नहीं होगी, खुश रहेगी, खेले कूदेगी, तभी तो वो happy child रहेगी वरना वो happy child थोड़ी ना बन पाएगी, तो इसलिए हमें भी छोटी छोटी बातों पर नराज नहीं होना चाहिए छोटी छोटी बातों पर रोना नहीं चाहिए, ताकि हम भी happy रहें उसके बाद वो कहती है कि I have a tree, tree हम बोलते हैं पेड को, जिस पे वो जूला डालके जूला जूल रही है वो कह रही है कि I have a tree, a green green tree, जो पेड होता है, वो तो green color का ही होता है उसकी जतनी भी leaves होती है, वो green color की, यानि हरे रंग की होती है तो वो कह रही है कि मेरा जो पेड़ है वो बिलकुल green color का है जो मेरे घर के पास है to shade me from the sun तो इससे उसका मतलब है कि वो जो पेड़ है वो अपनी छाया देता है shade का मतलब होता है छाया आपने भी देखा होगा कि सूरज की किरने जब बहुत तेज हम पे पढ़ती हैं तो हम भी चाया ढूनते हैं और पेड़ के नीचे जो चाया होती है वहाँ पेट के या वहाँ पर रुक के कितना अच्छा लगता है हमें तो उसके घर के पास भी यह जो पेड़ है वह उसके नीचे बैठती है वो लड़की कहती है and under it I often sit often का मतलब होता है काफी बार and under it I often sit when all my play is done तो यह जो लड़की है यह कहती है कि जब मैं पूरा खेल चुकी होती हूँ तो खेलने के बाद इसी पेड़ के नीचे मैं बैठती हूँ play is done यानि जब मैं खेल चुकी होती हूँ sit का मतलब होता है बैठना often का मतलब होता है ज्यादा तर तो ज्यादता जब वो खेल के ठक जाती है तो इसी पेड़ के नीचे बैठके आराम करती है तो इससे हमें पता चलता है कि हमें किसी भी छोट छोटे बात पे नराज नहीं होना चाहिए हमें physical activities करनी चाहिए आसपास खेलना चाहिए और जो nature हमारे आसपास है जैसे पेड़ जो हमें छाया देते हैं oxygen देते हैं इतनी सारी चीज़ें हमें देते हैं हमें उनको protect भी करना चाहिए और उनका ध्यान रखना चाहिए तभी तो उनके साथ आप enjoy कर पाओगे जैसे ही लड़की यहाँ पर enjoy करती है और तभी हम भी happy रह पाएंगे जैसे यह है happy child तो यह थी हमारी poem a happy child आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको like करें चैनल को अगर अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe बटन पर जरूर click करें ताकि बाकी की वीडियो भी आपको मि ती रहे थांक यू